हेलो दोस्तों, एस के इलेक्ट्रॉनिक्स वर्क में आपका स्वागत है। दोस्तों कैसे हैं आप सभी? आशा करते हैं आप बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों मेरे पास ये एक वाराणसी से एम्पलीफायर आया है रिपेयर होने के लिए, और आप यहाँ पे देख सकते हैं ये एम्पलीफायर पैक होकर के आया है। इस एम्पलीफायर को मुझे तैयार करना है। इस एम्पलीफायर के अंदर जो भी प्रॉब्लम है वो उसको देखना है। कस्टमर ने इसे बनाने की कोशिश करी है, वो उनसे बन नहीं पाया सही से, क्या नहीं हो पाया, ये उनका कहना है कि नो साउंड की प्रॉब्लम है, जबकि सारा सामान इसके अंदर नया लगा है। तो हम इसके अंदर देखेंगे इसमें क्या प्रॉब्लम है जिस वजह से कस्टमर को ऐसी दिक्कत आई। तो हमने यहाँ से पैकिंग ओपन कर लिया, आप देख सकते हैं। पैकिंग ओपन करने के बाद यहाँ पे कंडीशन क्या है वो देखेंगे। सबसे पहले स्पीकर लगा करके देखेंगे अपना, और चेक करेंगे किस वजह से ऐसी दिक्कत आ रही है इसके अंदर, ठीक है। और मतलब फॉल्ट को डायग्नोसिस करने की कोशिश करेंगे। सबसे पहले इसकी पैकिंग हम ओपन कर रहे हैं, और ये जो रिकॉर्ड हो रहा है ये आपको इसलिए बताया जा रहा है जिससे कि फॉल्ट का आपको पहले ही पता लग जाए, ठीक है। अब हमने कोशिश करनी है इसको पूरी अच्छे से रिपेयर करने की और समझने की, और समझाएंगे आपको कि क्या फॉल्ट हो सकता है। तो देख सकते हैं सारा हमने इसकी अनबॉक्सिंग कर ली है। तो एम्पलीफायर ओपन हो चुका है, और एम्पलीफायर कुछ कंडीशन इस तरह से आप यहाँ पे देख सकते हैं, ठीक है। एम्पलीफायर आपने देख लिया। अब देखेंगे कि इसमें स्पीकर लगा के क्या कंडीशन है। सबसे पहले एक बार हम इसे खोलने से पहले हम इसको एक बार चेक करके देख लेते हैं कि इसमें पावर लाइट आ रही है नहीं आ रही है, या क्या कंडीशन है। तो एम्पलीफायर जैसे हमने ऑन किया तो पावर लाइट तो आ रही है इसके अंदर, कार तो चल रहा है, ठीक है। बाकी कोई इंडिकेशन वगैरह है नहीं। तो ये टोन वगैरह है, बाकी घूमने में तो सही आ रहा है। अब एक बार स्पीकर और लगा करके देख लेते हैं इसके अंदर, और देखेंगे इसके अंदर क्या प्रॉब्लम फंसी है जो कस्टमर से वो रिपेयर नहीं हो पाया है। चलिए, अब इसके में सबसे पहले बैक साइड पे एक स्पीकर लगा लेते हैं, कोई भी एक स्पीकर लगा लेंगे, ठीक है। तो हम यहाँ पे एक हमारे पास जो रेगुलर टेस्टिंग के लिए स्पीकर है उसे लगा लेंगे। वैसे तो चेकिंग के लिए हमारे पास कुछ और है, बस ये ऐसा कि वीडियो में दिख जाता है, वरना टेस्टिंग के लिए हमारे पास एक बॉक्स रखा हुआ है कॉलम, ठीक है। तो हम इसको पहले यहाँ पे इसे लगा लेंगे, प्लस पे प्लस, माइनस पे माइनस लगा लेंगे। उससे एक स्पीकर को आप कैसे भी चला सकते हैं, प्लस माइनस का कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, ठीक है। तो हम यहाँ पे फ़िलहाल एक स्पीकर ऐसे ही कनेक्ट कर लिया चैनल नंबर 1 पे। तो यहाँ पे आप देखेंगे तो हमने ये लगा लिया यहाँ पे, ठीक है। तो जैसे हमने लगाया, कोई यहाँ पे साउंड भी नहीं है, ना कोई एफएम का साउंड है ना कुछ भी। तो एकदम नुल साउंड है, मतलब कोई भी साउंड वाउंड है नहीं। अब देखेंगे क्या पता कि कुछ छेड़ाछाड़ी कर रखी हो, कनेक्शन सही ना हुए हो, क्या है क्या नहीं। चलिए इसे खोल के देखते हैं। तो जैसा अब एम्पलीफायर आया, सबसे पहले अब इसके यहाँ पे पेज वेज खोल लेंगे। वीडियो को अंत तक देखना, काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो है जो नए टेक्नीशियन है उनके लिए खासकर, क्योंकि जो यूट्यूब से देख दाख के अपना बनाने की कोशिश करते हैं, पर लेकिन इसमें उन्होंने कोशिश पूरी करी होगी मेरे हिसाब से, देख सकते हैं। तो देख सकते हैं दोस्तों, मैं एम्पलीफायर को जैसे खोला तो मेरे हिसाब से तो यहाँ पे काफ़ी अच्छी मेहनत कर रखी है, कनेक्टर वनेक्टर बना रखे हैं। लेकिन कुछ कनेक्शन इसके ऐसे ही पड़े हुए हैं, कुछ कनेक्शन कर रखे हैं। आप यहाँ पे मेन वॉल्यूम के कनेक्शन भी देख सकते हैं कैसे हो रहे हैं। कनेक्टर कहीं का कहीं पे लगा हुआ है, मेरे हिसाब से कहीं का कहीं पे लगा हुआ है, लेकिन इसका जो कनेक्टर है वो कहीं और होना चाहिए था, ठीक है। मतलब देख सकते हैं थोड़ा सा कहीं का कहीं लग रहा है, कोई किसी का कहीं पे लग रहा है। तो यहाँ पे ये मेन कहीं पड़ा है। तो चलिए सारे कनेक्शन एक बार सही तरीके से जांच लेंगे। मतलब जो कनेक्टर है जहाँ जहाँ है उनको ऐसे ही वापसी लगा देंगे, और देखेंगे ये प्रॉब्लम कहाँ से बनी है, कि कस्टमर ने क्या क्या मतलब किस वजह से भेजा है। उन्होंने भेजा है कि यहाँ पे कुछ स्पार्क कर रहा है, जैसे बोर्ड को हम कनेक्ट कर रहे हैं कनेक्टर से, तो वो ये कह रहे हैं, मतलब सप्लाई से जैसे कनेक्ट है तो स्पार्किंग हो रही है, वह ये कह रहे हैं। तो दोस्तों सीधी सी बात है, जब किसी भी कैपेसिटर को चार्ज में आप कोई भी लाइन अटैच करोगे तो स्पार्क तो होगा ही। तो एक बार तो आपका स्पार्क हो गई, उसमें डरने की बात नहीं है। ये कनेक्टर लगाए नहीं थे कस्टमर ने, जैसे मेरी बात हुई थी, मतलब कहने का हम हमें रेडी करना है। तो चलिए एक बार इसके सारे कनेक्शन को एक बार दोबारा से रेडी कर लेते। दोस्तों मेरे पास ये जो एम्पलीफायर रिपेयर होने के लिए आया था, ये जो मैंने आपको बताया था, बहुत दूर से आया था। मैं आपको एड्रेस भी दिखा देता हूँ। तो ये इनकी पैकिंग लगी हुई है, यहाँ पे आप देख सकते हैं संदीप छोटेलाल के नाम से, वाराणसी से आया था, उत्तर प्रदेश से, ठीक है। वाराणसी से मैं एम्पलीफायर मेरे पास। इसमें जो प्रॉब्लम थी, प्रॉब्लम ये थी कि इसमें नो साउंड की प्रॉब्लम थी, और जैसे वो इसमें कनेक्टर लगाया तो स्पार्क हो रहा था। दोस्तों जब कैपेसिटर चार्ज रहते हैं ना तो स्पार्क होते हैं। एक बार कैपेसिटर को डिस्चार्ज करके या पहले कनेक्टर लगाना होता है जब कोई भी आप नया एम्पलीफायर या बोर्ड बना रहे हैं, क्योंकि इन ये जो सप्लाई लगी हुई है ना, इनके अंदर कोई रेजिस्टेंस डिस्चार्ज रेजिस्टेंस नहीं लगी हुई है। तो हमने वो लगाया, उसके बाद ही एम्पलीफायर ओके ऑन हो गया, लेकिन साउंड नहीं आया। साउंड ना आने का इसमें भी रीज़न मैं आपको बताता हूँ। देखिए आपको दिखा भी देता हूँ फॉल्ट क्या है। ये देखो, सेट जैसे मैंने ऑन किया, यहाँ पे आप देख सकते हैं
जैसे ऑन किया तो मैं यहाँ पे एफएम मोड पे लेके आता हूँ इसको। सबसे पहले देखो एफएम मोड पे आया, मैं इसका यहाँ पे वॉल्यूम बढ़ा रहा हूँ तो वॉल्यूम से कुछ भी फर्क नहीं पड़ रहा है। तो अगर मैं यहाँ पे देख रहा हूँ तो जिस हिसाब से यहाँ पे चैनल में लगा हुआ है, तो मैं यहाँ पे जो चैनल की ऑडियो इसे निकाल करके देख रहा हूँ। तो देखिए मैं आपको दिखा देता हूँ, ये देखो यहाँ पे ऑडियो अवेलेबल है, ठीक है। अगर मैं इस वाले चैनल पे लगाता हूँ या इस वाले चैनल पे लगाता हूँ तो ऑडियो तो है यहाँ, ये देखो, ये देखो, ये देखो इस वाले चैनल पे लगा हुआ है स्पीकर, यानी कि ऑडियो तो यहाँ पे अवेलेबल है। चैनल तो एम्पलीफायर चैनल ओके है, हमारा एम्पलीफायर चैनल में कोई दिक्कत नहीं है। तो फिर आ जाते हैं हम प्री एम्प के ऊपर। प्री एम्प पे फिर मैंने देखा कि वोल्टेज कितने आ रहे हैं, तो मैंने प्री एम्प पे देखा जो हमारे वोल्टेजेस हैं वो भी बिल्कुल परफेक्टली आ रहे थे, ठीक है। मैं ग्राउंड को छोड़ के दोनों दिखा देता हूँ। यहाँ पे आप देख सकते हैं 25 वोल्टेज बिल्कुल आ रहे हैं, यानी कि 12 जो वोल्टेज बनते हैं वो बिल्कुल परफेक्ट आ रहे हैं, यानी कि ये जो सिस्टम है ऑन भी हो रहा है। अब इसमें यहाँ पे कमी क्या कर रखी है मैं आपको दिखा देना चाहता हूँ। यहाँ देखो, यहाँ पे लिखा हुआ है वॉल्यूम, बेस और यहाँ पे मिड और यहाँ पे वॉल्यूम, यानी कि यहाँ पे वॉल्यूम, मिड, बेस और यहाँ पे सबवूफर और यहाँ पे सबवूफर का वॉल्यूम, ठीक है। मतलब ये दो कनेक्टर अलग है, यहाँ पे लिखा हुआ भी है, ठीक है। वहाँ पे सबवूफर का कनेक्टर है ये वाला एक जो लग रहा है, फिर यहाँ पे वॉल्यूम का कनेक्टर सबवूफर के, क्योंकि यहाँ से जो इसमें प्रीएम्प बोर्ड लगा हुआ है यहाँ पे आप देख सकते हैं सबवूफर आउट, ये जो कनेक्टर दे रखा है। अगर इसमें आप एक और चैनल लगा सकते हैं तो लगा सकते हैं, सबवूफर के आउटपुट दे देगा और उसके जो बेस वाला फ्रिक्वेंसी का ये है और उसकी वॉल्यूम का ये है और तीन है, फिर है ये हमारे इसके मिड बेस ट्रेबल, मतलब वो जो यहाँ पे बेस और ट्रेबल हैं, यानी कि मिड में दे रखा है और साथ में एक वॉल्यूम का ये दे रखा है। तो ये मेन वॉल्यूम के लिए यहाँ पे दे रखा है। लेकिन आपको यहीं पे एक बहुत बड़ी गलती कर दी है जिसने ये बनाया है, उसने समझा नहीं है। इसमें वॉल्यूम के दो दे रखे हैं, यहाँ पे एक सबवूफर के बराबर में, तो जो सबवूफर के बराबर में है ये गलत है। ये देखिए एफएम अभी नहीं चल रहा है, यहाँ पे आप देख सकते हैं। और उन्होंने ये नहीं करके देखा कि यहाँ से इन टोन से भी एक बार देख लेते हैं। तो यहाँ पे जो इस पे ये वाला टोन लगा हुआ था ट्रेबल वाले पॉइंट पे, ये देखो, ये देखो, देख सकते हैं इससे एफएम चल रहा है इसके अंदर, ये देखो। इसका मतलब आप समझ सकते हैं ये जो यहाँ पे कनेक्टर लगा है, बस ये सिर्फ जो कनेक्टर है वो ये गलत लगा हुआ है। इस कनेक्टर को हमें सिर्फ यहाँ पे लगाना है, आप देख सकते हैं ये कनेक्टर हमने यहाँ लगा दिया, ठीक है। और इस कनेक्टर को हम यहाँ लगा देंगे। यहाँ पे ट्रेबल ये दे रखा है और यहाँ जबकि यहाँ पे लिखा हुआ है वॉल्यूम VOL, ये देखिए, ये देखिए, ये ट्रेबल और ये बेस, ठीक है। अब मैं आपको एक कोई भी एक सॉन्ग प्ले करके दिखा देता हूँ इसके अंदर और फिर आपको चला करके दिखाता हूँ। बाकी ओवरऑल कनेक्शन पे काफ़ी अच्छे से मेहनत की हुई है, फिटिंग अच्छे से कर रखी है। बस ये है वायरिंग पे हमें क्लिप मारनी है, बाकी कोई दिक्कत नहीं है। एम्पलीफायर बनाने बहुत सफाई दिखाई है, कोई दिक्कत नहीं है। बस आपको गंदा से दिख रहा है, बस यहाँ पे ये नहीं लगे हुए थे, इनको भी हमने यहाँ पे कसा है। बाकी जो कनेक्टर वगैरह है वो वापसी लगाए हैं, बाकी सारा काम बढ़िया परफेक्ट कर रखा था। बस एक काम यहाँ पे गलत है, 500 प्लस 500 क्लास D तो लगा दिया, लेकिन इसमें जो ये ट्रांसफार्मर लगा हुआ है बहुत ज़्यादा छोटा ट्रांसफार्मर है इनके मुकाबले, ठीक है। ये 3030 एम्पलीफायर का ट्रांसफार्मर लगा रखा है, इसमें लगना चाहिए था कम से कम भी 6060 65 तो चलिए इसके अंदर एक कोई भी एक सॉन्ग प्ले कर लेते हैं पहले। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं एम्पलीफायर के अंदर जो सॉन्ग प्ले हो चुका है और यहाँ बेस बढ़ाते हैं। तो हमारा एम्पलीफायर बिल्कुल परफेक्ट तरीके से चल चुका है। बस इसमें प्रॉब्लम यही थी, ये जो मिड बेस ट्रेबल है इसमें जो है थोड़ा सा मिसअंडरस्टैंडिंग हो रही थी कि यहाँ पे जो है यहाँ पे मेन वॉल्यूम की जगह बस इसमें ये गलत दे रखा था, ठीक है। तो यहाँ पे इसका जो मेन वॉल्यूम है ये दूसरा नंबर है, ये हमारा ट्रेबल है, जबकि यहाँ पे ये जो पॉइंट है ट्रेबल का है, ठीक है। जो बेस बफर की है और सब कहीं की है वो सिर्फ इसी से ही होती है नॉर्मल, जो अगर इसमें इससे आउटपुट लेते हैं। अगर आउटपुट आप इस वाले पॉइंट से लेते हैं तो सिर्फ आपको ये 4 टोन काम करेंगे। इसमें मेन वॉल्यूम जो है वो पिन नंबर 1 वाला है, ठीक है। यहाँ पे ये कनेक्टर नंबर देखते हैं क्या लिखा हुआ है, कनेक्टर नंबर नहीं लिखा हुआ है इस पर, ये वाला कनेक्टर, फिर दूसरा, तीसरा, चौथा।
तो इस तरह से है। बाकी ओवरऑल इसमें सब कुछ ठीक है। तो दूसरे वाला कनेक्टर इसमें बेस का है, तीसरा मिड का है, फिर ट्रेबल का है। तो इस तरह से है इसमें। सिर्फ उन्होंने कनेक्शन में मिसअंडरस्टैंडिंग कर रखी थी, बाकी कोई दिक्कत नहीं है। आपका सेट ओके है। जिसने बंदे ने भेजा है मेरे पास, उनका ही बिल्कुल सेट ओके हो चुका है। तो वीडियो अच्छे तो एक लाइक कर देना, और जो चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब करना। थैंक यू।